मैं दुआ करता हूँ कि ऊपर वाला ऐसी मौत किसी को ना दे जैसी मौत इस लड़के को मिली। दरअसल 2009 में अमेरिका का रहने वाला लैरी एक सुपरमार्केट में साफ सफाई का काम करता था और एक दिन सफाई करते करते वो एक फ्रिज के पीछे सर के बल गिरकर फंस जाता है और लोगों को हेल्प के लिए आवाज लगाता है, लेकिन अफसोस उसकी आवाज किसी के कानों तक नहीं पहुंच पाती और ऐसे ही 10 साल बीत जाते हैं। और फिर 2019 में जब कंस्ट्रक्शन के काम की वजह से उस फ्रिज को हटाया गया तो वहाँ एक कंकाल पड़ा हुआ मिला, जिसका डीएनए टेस्ट करने के बाद पता चला कि ये कंकाल तो 10 साल पहले गुम हुए लड़के लैरी की थी। इसीलिए तो मैंने कहा